गाइस आपने ये चीज नोटिस की होगी कि आज अगर किसी भी सेलिब्रिटी के पास या अगर हम स्मार्टफोन देखेंगे तो उनके पास या तो सैमसंग होगा या फिर एप्पल होगा। दोनों की ही ब्रांड वैल्यू काफी बड़ी है। लेकिन मैं आपको एक फैक्ट बता दूं कि एप्पल जो है वो सैमसंग का सबसे बड़ा कस्टमर है, क्योंकि यहाँ पे जो डिस्प्ले हैं वो सैमसंग के द्वारा ही मैन्युफैक्चर किए जाते हैं एप्पल के। लेकिन सैमसंग कोई बाजी नहीं चूकता है एप्पल को रोस्ट करने की, और बाद में वही चीजें एप्पल की कॉपी भी करता है। सबसे पहले जब 2017 में 3.5mm जैक हटा, बहुत सारा रोस्ट किया सैमसंग ने एप्पल को, लेकिन उसके बाद सैमसंग ने खुद अपने फोन्स में से हटा। बाद में जब एप्पल ने चार्जर हटाया अपने बॉक्स में से, उस वक्त भी सैमसंग ने काफी रोस्ट किया, लेकिन खुद